आज हम चर्चा करने के लिए बैठे हैं मेरे इर्द गिर्द। ये जो पौधा है अकरकरा, यह हमारे जो प्राचीन ग्रंथ हैं आयुर्वेद के चरक, सुश्रुत आदि ग्रंथ में, हालांकि उनमें इसका वर्णन नहीं उपलब्ध है। पुनरअपि इसका जो प्रयोग है बहुत ही अच्छे इसके प्रयोग हैं, जिसको कभी कभी श्वास की वजह से बहुत परेशानी होती है, एकदम श्वास अटक जाए, आप सरल उपाय कर सकते हैं। इसके फूल का पाउडर करके आप रख लें एक शीशी में, तुरंत चुटकी भर पाउडर को आप सूंघ लें। सूंघने मात्र से आप देखेंगे श्वास का जो अवरोध है वो खुल जाएगा, आपको तुरंत इससे लाभ मिलेगा।